بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد ذسوا بارا معلموا أن ما غنمتم سورة انفال بدل کے موقع پر اتری جیسا کہ ہم نے کل اور یہ دو سورتیں متصل سورة الانفال اور اس سے فوراً بعد سورة توبہ جہاد کی صورتیں ہیں آپ کو بتائیں سورۃ توبہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں ہے کئی ایک نے اس کی توجیحات کی ان میں سے ایک توجیح یہ ہے کہ ایک لحاظ سے دونوں جہاد کی صورتیں ہیں تو گویا یہ دو صورتیں ایک صورت ہے اس وجہ سے علامت طور پر اس میں سے پھر بسم اللہ اس میں نہیں رہنے دی گئی اسلام کا سب سے پہلا غزوہ کون سا ہے بدر کا اسلام کا سب سے آخری غزوہ کون سا ہے تبوک اچھا انفال بدر کے موقع پر اتری ہے اور توبہ جو ہے وہ تبوک کے موقع پر اتری ہے تو شروع اور آخر جو ہے وہ اکٹھا کر دیا گیا ہے بدر کا جو موقع تھا صحابہ ویسے تو عرب تھے ظاہر ہے عربوں کے لیے تلوار تو کوئی نئی شے نہیں تھی تلوار کے دھنی تھے اور لڑنا وہ جانتے تھے بلکہ کئی اہل علم نے لکھا کہ یہ جو عرب تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ایک کمال تھا یا جو ایک معجزہ کہہ لیں وہ یہ نہیں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لڑوایا ٹھیک ہے جہاد کروایا ان سے وہ کہتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل کمال ہے وہ یہ کہ 13 سال تک ان کو روک لیا یہ کب کسی کی گالی سن کر چپ رہنے والے تھے اور کوئی ان کو مطلب برا بلا کہے ان کو مارے ان کو کچھ اور کہے تو یہ تو ٹوٹتے نہیں تھے تو البتہ یہ تھا کہ اس وقت حکم تھا تو کہتے ہیں عربوں کے لیے حکم مشکل یہ تھا کہ وہ نہ لڑیں بنسبت اس بات کے کہ وہ لڑیں بہرحال اس کے باوجود صحابہ کیونکہ ایک خاص راستے پر اللہ تعالیٰ کے دین میں چل پڑے ہوئے تھے اور غزوہ بدر کی جو ایک فضا اس سورت بالکل اس پارے کے شروع میں جو ذکر کی گئی ہے وہ یوں نہیں ہے کہ صحابہ جو ہے نا وہ لڑنے کے لیے تلے ہوئے تھے ایسا نہیں ہے بلکہ قرآن مجید نے ذکر باقاعدہ کیا کہ وَلَوْ تَوَاعَدْتُمْ لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِيعَادِ اگر کہیں تم نے ٹائم رکھ کر آپس میں لڑنے کا کوئی طے کیا ہوتا نا تم نے اور مشرکوں نے لَاخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِيعَادِ تو تم میعاد رکھنے میں ہی متفق نہ ہو سکتے ولیکن لیقضی اللہ امرن بس بات تھی کہ اللہ تعالیٰ کوئی کام کروا دینا چاہتا تھا کانا مفعولاً اس نے ہونا ہی تھا اور اس سلسلے میں جو ذکر فرمایا وہ یہ کہ لیہلک من ہلک عن بینہ تاکہ جو ہلاک ہو وہ باقاعدہ دلیل کی بنیاد پر ہلاک ہو ویحیی عن بینہ اور جس کو زندگی ملے اس کو دلیل کی بنیاد پر زندگی ملے تو بدر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اسلام کا سورج عقول کے اوپر پورے جسے کہتے ہیں نا کہ دوپہر کا وقت ہوتا ہے اس طریقے سے روشنی کروا دی گئی تھی اور پھر تلوار اٹھائی گئی تھی یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ اصل دعوت ہے دعوت ہوتی ہے تلوار کاٹتی ہے پھر تلوار بولتی ہے اور پھر دعوت جو ہے وہ کاٹتی ہے دین کو بیان کرنا واضح کرنا اور اللہ تعالیٰ کے تقاضوں کو آخری حد تک لوگوں کو معلوم کروا دینا یہ باقاعدہ شرط ہے اس بات کی کہ دنیا کے اندر پھر جہاد ہو سکے تو جہاد سے پہلے علم ہے جہاد سے پہلے لیہلک من ہلک عن بینہ جہاد سے پہلے دلیل ہے تو علم دلیل بصیرت یقین وثوق رسوخ دین کے اندر ایسی اقدامات آپ کو مطلب ہمارا جو معاملہ پیچھے گیا ہے وہ یہ تھوڑی ہے کہ ہم جہاد نہیں کرتے ہیں بلکہ معاملہ یہ ہے کہ ہم اسلام کی بصیرت لینے میں لوگوں کو دے سکنے میں اسلام کی حجت قائم کرنے میں بھی ہمارا حال بہت بدلا ہے آج تو اس وقت ضرورت ہے کہ مسلمان ایک بڑی سطح پر دین کی طرف متوجہ ہوں دین کو اپنی زندگیوں میں قائم کریں اور یہ جو بات ہے نا اس مضمون کو بہت سارے مقامات پر قرآن مجید میں اور بھی واضح کی اور اہل علم میں بھی کیا ہے انہوں نے جو باقاعدہ طور پر جو بات ذکر کی ہے نا وہ یہ ہے کہ اتنا ہو جائے کہ جیسے آمنے سامنے کے دو صفحات ہیں
मुसलमानों की जिंदगियों की तरफ देखो तो मालूम हो गया ये होते हैं कुरान को मानने वाले, और उधर फिर काफिरों की जिंदगियों को देखो तो वो ये समझता होना खाते पीते मौज करते क्यों खाते हैं जैसे जानवर खाते हैं, तो उनकी जानवरों वाली जिंदगी और इधर खुदा परस्त वाली जिंदगी आमने सामने के साथ यूं हो जाए कि देखने वाला अश अश कर उठे अच्छा लोग हों तो ये तस्वीर कहां से लाए अब ये तस्वीर इस्लाम की। जब भी वो हम आपको किताबों से इस्लाम निकाल कर देखें ये कुछ चीजें हैं जिन लोगों ने इंशाअल्लाह आने वाले अशरों में दीन को जिंदा करना है खड़ा करना है बहुत उल्लाज़म होना चाहिए और उनको अजीमत वाले होना चाहिए। तो यानी दीन को मुसलमानों की जिंदगी में यूं जिंदा करना कि देखने वाले को समझ आ जाए कि कितना बड़ा फर्क होता है कुरान को मानकर। तो हम जितना करेंगे कर रहे हैं इसको वो ये है कि हम आपको किताबों से इस्लाम निकाल कर देंगे। वो कहते हैं कि लोग कभी किताबों से इस्लाम को नहीं पढ़ेंगे कभी नहीं देखेंगे, लोग करेंगे कि इस्लाम तो मुसलमानों के गलियों महलों मुआशरों के अंदर जो इस्लाम बोलेगा उसको लोग पढ़ेंगे उसको देखेंगे। और बिलाशुबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में आकर एक ऐसी इस्लाम की जीती जागती समाजी तस्वीर दे दी हुई थी। इसके बाद फरमाया के लिए अहले कमन हलक आम बेना ताकि जो मरे तबाह हो वो दलील की बुनियाद पर रोशन रोशनी सामने आ जाने के बाद तबाह हो और जो जिंदगी पाए वो भी रोशनी के बाद हो। दूसरा मकाम जो है वो इससे मुतसिल ही है आयत नंबर 46 कि जब तुम्हारा काफिरों से मुठभेड़ हो इधर लकी तुम फिर अतल प्रस बुदू तो हिम्मत दिखानी है जम के दिखाना है उस बुदू जम जाना है तुमने वज़कुरुल्लाह कसीरन और अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा जिक्र करना है। वो कहते हैं अल्लाह ताला के जिक्र के जो खसूसी मकाम हैं उनमें से एक मार्के का वक्त है। मार्के के वक्त मोमिन की बहुत ज़्यादा अल्लाह को याद करता है और बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला की बड़ाई दुस्ती वगैरह करता है और इससे वो बहुत ज़्यादा वो इत्मीनान करता है अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, क्योंकि मार्के के वक्त दिलों को इत्मीनान और सकीनत मिल जाना जो है बहुत बड़ी अल्लाह की मदद होती है। उसके बाद जो दूसरी बात की वो ये है कि और फिर दूसरा ही करना है कि वो अल्लाह व रसूल हो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत में रहना है वला तनाज़ा हो और तनाज़ा नहीं करना फट्टे झगड़े नहीं करने फतफशलु तो तुम नाकाम हो जाओगे। कैसर अहलेल ने कहा कि कुरान मजीद में कितनी ही जगह पर जहां तनाज़ा का लफ्ज आया मुसलमानों के आपस का तनाज़ा वहां फशल यानी नाकामी फेल होने कहते हैं अजीब बात है जहां तनाज़ा का लफ्ज आया है वहां फशल का या नाकामी का आया है। तो अब आप जिसने भी कोई थोड़ा बहुत भी मुसलमानों के साथ मिलकर कोई दीन के लिए कुछ काम किया हो उसको ये अंदाज़ा है कि कितना मुश्किल है कि झगड़े न करना झगड़ों से बचना बहुत ऊंचा होना पड़ता है आपको। इसमें शक नहीं है कि बाद बहुत इखलास होने के बावजूद इख्तलाफ हो जाता है दोनों तरफ अच्छा खासा इख्तलाफ होता है अच्छा खासा इखलास होता है लेकिन फिर भी इख्तलाफ हो जाता है। और तो इसके लिए सिर्फ इखलास काफ़ी नहीं अक्ल भी चाहिए मैं आपसे बोला है मतलब अक्ल भी खास ही चाहिए कि किस तरीके से दूसरे भाई को बर्दाश्त किया जाए और किस तरीके से मैं भी तरह नीचा पड़ जाऊँ। और इसमें कोई शक नहीं है कि अगर एक भी जो है ना जमात में जो सलाह मशवरे आरा इरादे अजायम प्रोग्राम बनते हैं तो उन मामलों में अगर एक भी बेवकूफ़ हो तो अच्छी खासी मुसीबत डाल देता है। तो ये बहुत जिम्मेदारी के काम है क्योंकि ये मतलब बस जब भी हो इसको याद कर लो कि इस अमल के साथ इस्लाम की साख वाबस्ता है। इसलिए जितना अपने भाई के लिए अपना कंधा नीचा कर सको जितना ज़्यादा जो है वो अपनी राय की अगर कुर्बानी भी देनी पड़ती है तो कुर्बानी भी दो और कामयाबी मिलेगी तो उस वक्त जब आप एक जमात हो और जब आप मिलकर जो है वो आगे बढ़ेंगे। हर बंदे का क़िबला अलग अलग हो इससे कभी कौमें आगे नहीं बढ़ती। तीसरा मकाम है आयत नंबर 40 अहदुलहुम सफातुम मिन कुम्मा और तैयार करो जितना तुम कर सकते हो जितना तुम में ताकत जोर बस है कुव्वत और वमिर रिबात अल खैल तैयार बंधे हुए घोड़े
ये रिबात الخیل ہے, تیار بندے ہو, بس مطلب کسی بھی وقت چھوٹ پڑے, مارکا ہو جائے تو آپ کو ذرا اس کے اندر جو ہے نا وہ ڈھونڈنا نہ پڑے, انتظار نہ کرنا پڑے, تیار کھڑے ہیں جنگ کے لیے, ایک لمحہ تاخیر بھی انشاءاللہ آپ کی طرف سے نہیں ہونے والی. تو اس کیفیت میں مسلمانوں تم نے رہنا ہے. چورس میں جو ترہبون بھی عدو اللہ, تم نے ڈرا کر رکھنا ہے اللہ کے دشمنوں کو, وہ عدو بکم اور وہ تمہارے بھی دشمن ہیں. اچھا یہ اور بہت سارے کہتے ہیں کہ جنگوں کا بہت چھوٹا حصہ ہے جو لڑا جاتا ہے, یہ معلوم ہے آپ کو, جنگوں کا بہت چھوٹا حصہ ہے جو لڑا جاتا ہے, جنگوں کا بہت بڑا حصہ ہے جو ڈرا کر جیتا جاتا ہے, ڈرا کر آپ جیتتے ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو خاص طور پر آپ نے فرمایا کہ نصرت بالروب مسیر, مجھے اللہ نے روب ایسا دیا ہوا کہ ایک مہینے کے فاصلے پر دشمن کے دل میں ہول پڑنے لگتا ہے. وہ تو اللہ نے خاص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عطا فرمایا تھا, یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سارا 30,000 کا لشکر تھا تبوک میں, تو وہ جو رومن ایمپرر سنتے ہیں رومن امپائر, اس کے 300,000 سے اوپر جو فوج ہے اس میں ہمت ہی نہیں پڑی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ملک میں جا بیٹھے ہوئے تھے نا کہ آ جا, یعنی یہ تھوڑی ہے کہ تجھے تو دیکھ کرنی پڑے گی میرے پاس مدینے آنے کے لیے, میں آ گیا. تو کہتے ہیں کہ وہ کیونکہ دین کا عالم تھا, اپنے دین کا عالم تھا, اور اس نے آپ کو اندازہ بھی ہو گیا کہ جب اس نے ابو سفیان کا انٹرویو کیا تھا تو اس میں بھی اس کو مطلب کتنا پتا تھا کہ کیا کیا باتیں پوچھی جاتی ہیں نبیوں کے بارے میں. تو کہتے ہیں اس کی ہمت ہی نہیں, اس کو پتا تھا کہ نبی کا سامنا کرتے ہوئے جو ہے نا آدمی کو ایسی تباہی ہو سکتی ہے کہ اس کی نسلیں پچھتا ہے, جس وجہ سے اس کی ہمت ہے. تو بہرحال وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک خاص چیز تھی, لیکن یہ ہے کہ اللہ کے دشمنوں کو ڈرانے سے ہی بے شمار مقاصد جو ہیں وہ اسلام کے حاصل کر لینا. اچھا یہ جو ایک فرض ہے, حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک فل فلیج کیفیت ہے مسلمانوں کی, مسلمانوں کا معاشرہ, مسلمانوں کی امت, اس میں یعنی صرف آپ ہتھیار لیں گے, کوئی ملک ایسا ہے جو ہتھیار اچھے رکھ سکتا ہو اور اس کی معیشت اچھی نہ ہو, کیا خیال معیشت اس کی اچھی نہ ہو وہ ہتھیار رکھ سکتا ہے؟ اچھا حتیٰ کہ کہتے ہیں کئی بار یہ پاکستانی فلان مطلب بہت اچھے ہتھیار بعض اوقات بنا بھی لے, کہتے لڑ نہیں سکتا ہے, بلا پتہ کیوں؟ کہتے ہیں کہ اگر جنگ ہو گئی تو 6 دن بھی خزانہ جو ہے نا کافی نہیں ہے, کہا جاتا ہے کہ 6 دن کے لیے بھی خزانہ کافی نہیں ہے, تو یہ آپ تنگی نہ کریں, دشمن جو کرتا ہے تو سہتے جائیں. اور مشکل تو یہ پورا یہ ہے کہ آپ کے سارے شعبے تکڑے ہوں گے تو آپ ہتھیاروں کے اندر کافروں کے اوپر غلبہ رکھیں. تو مطلب ہتھیاروں کی چاہیے, اس کے لیے ٹیکنالوجی کی ضرورت, کیا خیال ہتھیار اچھے ہونے کے لیے ٹیکنالوجی کی ضرورت نہیں, ٹیکنالوجی کے لیے سائنس پڑھنے کی ضرورت نہیں. اچھا کب ہماری اس کی طرف کو توجہ ہے؟ مطلب یہ ایک مطلب بعض چیزوں میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ اسلامی سیکٹر جو ہے وہ اپنا بھی تھوڑا سا اسیسمنٹ کرے. وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ اگر اسلامی سیکٹر نے کچھ غلطیاں کی ہیں تو ان کو درست کرے. کیا اس میں شک ہے کہ یہ جو سائنس وغیرہ کی طرف کو جانا اس میں ظاہر ہے اس نے کہ عقیدہ ہی صحیح نہیں ہے, سر سید احمد خان وغیرہ اس کا عقیدہ ہی صحیح نہیں ہے, تو جو سائنس وغیرہ کو ہاتھ ڈالے گا تو بدلے گیا, کیونکہ سائنس کو تو رب بنائے گا وہ. اور اس میں آپ کو پتا ہے ہم نے بہت اوقات اس کو کیا ہے کہ مطلب اس کی کیا حیثیت ہے. تو لیکن یہ ہے کہ کیا مولوی حضرات نے بھی کبھی امت کو کہا ہے کہ اٹھو ٹیکنالوجی ہماری ضرورت ہے, یعنی اس پر نوجوانوں کو اٹھایا ہو, ابھارا ہو کہ جاؤ پڑ جاؤ کافروں کو, اس کے اندر مات دینے کی کوشش کرو؟ ہم نے مطلب یعنی سر سید نے کیا, جو بعض چیزیں ہیں اس میں اسیسمنٹ کرنے میں بالکل حرج نہیں. ٹھیک ہے کہ ہم نے لوگوں کو طہارت سکھائی, ہم نے لوگوں کو نماز سکھائی, بہت اچھی بات ہے الحمدللہ, نماز جو دین کے اندر جو حیثیت ہے اس کسی بھی اور چیز کی نہیں ہے, درست ہے. لیکن یہ کہ ہم تو پورے دین کے امین تھے, تو اسلامی سیکٹر ہے کہاں, اس نے کہاں؟ تو میں نے کہا کہ یہ سب چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں, یوں نہیں ہے کہ وہ آپ بھرپور قوت تیار کرو تو آپ کہیں ہم امریکہ سے طیارے خریدیں گے, وہ بھی وہ طیارے خریدیں گے, وہ جو غیر موقع ہو تو دیں گے وہ طیارہ, اس نے کیا کیا ہو, اور پھر اس کا آپ کو ایک پرزے کی ضرورت ہے تو پورا آپ کا طیارہ جو ہے نا وہ کباڑ خانے میں رکھا ہوا, آپ کے پاس ایک اس کا پرزہ نہیں, کیونکہ تو کافروں پر انحصار ہوگا نا, تو آپ کیسے کریں گے؟ تو یہ انٹر کنیکٹڈ ہے, آپ کو سائنس بھی آنی چاہیے, آپ کو ٹیکنالوجی بھی ہونی چاہیے, آپ کی معیشت بھی اچھی ہونی چاہیے, آپ کے سارے شعبے بہت اچھے بھی ہونے چاہیے, اور یہ سارے بائی دی وے دنیا داری کے شعبے, وہ جو ہم نے تقسیم کی ہوئی ہے نا, مولوی صاحب کا کیا کام ہے, دینداروں کا کیا کام ہے کہ ان شعبوں میں وہ کرے, تو یہ چھوڑ دو ان کے لیے, ان کے لیے چھوڑ دیں,
किन के लिए छोड़ देंगे, ये तो सारे हमारे करने के थे। बनी इसराइल को तो सारे मामला अंबिया चलाते थे, पढ़ते नहीं हम हदीस से, तो यहाँ कहाँ है। तो इस वजह से वो कहते हैं कि सोसाइटी के जो वाइब्रेंट शोबे हैं उनके अंदर दीनदारों को जाकर उतरना है, और ये है दरअसल मुसलमान माशरे को कुव्वत दिलाना। तो ये जो एक फरीदा है ना, हम उसको बहुत छोटे पर्सपेक्टिव में आमतौर पर लेते हैं, नौकरी से धोखे ले लो, इतनी बात नहीं है। जब तक एक ओवरऑल आप एक बहुत अच्छी पोजीशन में नहीं होंगे, काफिर के साथ आप पल्ले के बराबर के टक्कर के आप नहीं होने वाले। अगला मकाम है हमारा चौथा इस सूरत अनफाल में चल रहा है, हुवल्लज़ी अय्यदके बिनस्रिही व बिलमुमिनीन। ऐ नबी, अल्लाह ताला ने तेरे हाथ मजबूत किए हैं सबसे पहले तो खुद अपनी नुसरत से, और दूसरा जो है वह बिलमुमिनीन और मोमिनों से, यानी मोमिनों की तलवारें भी अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन की नुसरत का जरिया बनाए। वो कहते हैं कि ये एक ऐसा शरफ है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस उम्मत के तकड़े लोगों को बख्शा है, कि ये इनके दम से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफत होती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन की जो है दुनिया पर धाक बैठती है। और ये मतलब अल्लाह चाहता तो कहते हैं कि बिला शुबा अब यानी दुश्मनों को ख़त्म करना और नबी को जीत दिलवाना नूह अलैहिस्सलाम की तरह कर सकता था। क्या हुआ है, यानी नूह अलैहिस्सलाम ने ठीक है जो जितनी भी दावत दी, जब अल्लाह ने काफिरों को मिलिया मेट किया और नूह अलैहिस्सलाम को रब्बी इन्नी मग़लूबुन फ़ंतसिर, या खुदाया मैं मग़लूब हूँ तो मुझे नुसरत दे, मुझे जीत दिला, फ़ंतसिर मेरे लिए जो है वो इनसे इंतकाम ले, तो क्या हुआ है, एक सैलाब को बहुत बुरे तूफान को हुआ, तो तूफान आया है, तो हूद अलैहिस्सलाम को नुसरत दिलाने के लिए वो आंधी वो आई है, उनको आंधी है। तो कहते हैं कि ये वैसे तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ये सुन्नत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त से चली आती है, सबसे हमसे पहले जिहाद करने वाले मूसा अलैहिस्सलाम और उनके बाद के जो बनी अंबियाए बनी इसराइल हैं उनके यहाँ ये चला है। तो इस लिहाज से तो ये है कि हम पहले नहीं हैं, लेकिन एक बड़ी सतह पर तो हम ये तो कहते हैं कि वो है सी अल्लाह ताला ने कभी फरिश्ते भेजे, कभी तूफान भेजे, कभी कड़क भेजी, वो कड़क आज के अहले ईमान है, काफरों पर टूट पड़ने वाले, काफरों के होश भुला देने वाले। ये तो आपको मीडिया जो है आपको भेड़ बना रहा है ना, मतलब ये मीडिया आपका नहीं है, ये जो दानिश्वर बैठे हुए ना, ये सारे उनके दीन को, दीन जो है ना ये नजरिया जैसे कहते हैं नजरिए और फलसफे के दीन ही होते, ये सारे उनके दीन पर हैं, बेशक कहने को मुसलमानों के सारे उनके दीन पर, वो पिछले पता नहीं कई अशरों से आपको ना भेड़ बनाने के उसमें हैं। तो ये होता है, ये खुदा का की लाठी है जो कुफर पर से ही तोड़ेगी। अय्यदकबिनस्रिही, जिहाद की आयत है, नबी तुझको नुसरत दी है अल्लाह ने, एक तो अपनी खास नुसरत से तेरे हाथ मजबूत किए वबिल मुमिनीन और मोमिनों से, और इसके साथ की जो आयत आती है वह अल्लाह फ़बीन क़ुलूब हैं, और इस मकसद के लिए अल्लाह ने उनके दिल एक कर दिए। ये जो मज़मून है इसको भी इस हमारा इस बात का जो मुताला है उसमें हम जगह जगह उसको पॉइंट आउट कर रहे हैं कुरान मजीद में। ये जो तालीफ़ कल्ब है, कोई है ही हर जमात जो है पता नहीं यार कितनी जमात है बेचारी मिलजुल के भी क्या है कुछ भी नहीं, लेकिन अपने आप को इतनी क्या समझे हुए और वो दूसरी जमात को समझे बहुत बड़ी बात होती है। और अक्सर ये जो दीनी जमातें हैं वो एक फोटो सेशन करते हैं ना हाथों में हाथ देख, वो सिर्फ उसी स्टेज के लिए होता है। मैं ये कड़वा सच हो मैं आपको तो अर्ज कर देता हूँ, जिंदगी हमने बिल्कुल कुछ नहीं होता, उसके बाद हर एक का क़िबला जो है ना वह अल्लाह फ़बीन क़ुलूब हैं। मोमिनों की जो तारीफ है ये बहुत बड़े फ़राइज़ में से, इमाम नबी कहते हैं इस्लाम के बहुत बड़े फ़राइज़ में से ये है कि मोमिनों को इकट्ठा किया जाए, मोमिनों और उसके लिए जो है ना वो अपना बहुत बहुत सारा कुछ आपको भुला देना पड़ता है। और ये शेयर इतनी बड़ी है, अगर अल्लाह ये नेमत दे दे लोग महफिल अर्दी जमी हम मैं अल्लाफ़ नबी, तू अगर पूरी दुनिया की दौलत खर्च कर देता ना इनको दिलों को इकट्ठा ना कर सकता, वलाकिन अल्लाह अल्लाफ़ बस अल्लाह ने ही इनके दिल जो है वो इकट्ठे कर दिए। और आज तो अपना मामला ये है कि इसके लिए हम तो शायद दुआएं भी नहीं करते, खुदाया दीनदारों को अपना नाम लेने वालों को खुदाया इकट्ठा कर दे, यानी कोई छोटी बात है, मुझसे ही नहीं कि परेशानी भी नहीं है, हज पर भी जाएंगे तो वो बताइए ईद की दुआएं कराएंगे, तो शायद इसके लिए दुआएं भी नहीं करते, पूरी उम्मत को इकट्ठा देख रहे होते पतंगे,
इतनी उम्मत को आपका तो बाद मैं आपसे रोने के ऊपर हाल हो जाता बंदा, जैसे देखता यार ये उम्मत यही थी ना, यही थी उम्मत, कितनी छोटी थी, दुनिया सारी दहलती थी इस उम्मत से, अब ये हरम को भरा हुआ होता है, खुदा यार क्या मसला क्या है, सारे के सारे जो है ना वो बदलेंगे। तो मुसलमानों की वहदत के लिए, खासतौर पर दीन क्या काम करने वालों की वहदत के लिए दुआएं करना इन रमजानों में, इन रातों में इसके लिए दुआएं किया करें, अल्लाह से बार बार मांगे नेमत अल्लाह हमें दे दे, बहुत होली हमारे साथ बहुत होली है। और ये जिसका ख्याल है ना कि पता नहीं किसी ने जो है ना वो एक जमात में कुछ कर देना है, ये जब तक सब इकट्ठे नहीं होंगे शायद कुछ भी नहीं होने वाला। अच्छा, अगला जो मकाम है इसके साथ ही की आयत है, आयत नंबर 65 और 66, इसका मैं बड़ा बामुहावरा तर्जुमा करूँ, ए नबी मोमिनों को हल्ला शेरी दो क़िताल पर, अलल क़िताल, जिहाद का लफ्ज़ भी आप बोल रहे हो वो जिहाद से वो मुराद होता है, जिहाद का लफ्ज़ ही नहीं बोल रहे हैं, क़िताल की क्या आप तावील करेंगे, क़िताल की भी आप वही कर लेंगे जो लिए होते हैं, क़िताल तो होता ही लड़ना है, ए नबी काफिरों से लड़ने के लिए मोमिनों को बाकायदा हल्ला शेरी दिया था। हर्रत तहरीज का मतलब होता है पूरा जो है ना वो उनके अंदर जज्बा पैदा करना, उनको उठाना, तो इसका बहुत हल्ला शेरी देना जो है ना वो है। तो हम क्या करें अगर ये सारा जो है ना वो पूरा इस्लाम मुखालिफ जितने दिमाग हैं वो मुसलमानों की लुगत से किताल को खुर्च खुर्च कर खत्म कर देने के लिए, तो ये तो ज़्यादा बड़ा मौका है कि हम इस मौके पर अपने दीन के इन असबाक को और भी जिंदा और ताज़ा करें। अरे यहाँ पर जो बात हो रही है ना ये बात कहने के बाद वो ये है कि अगर तुम ये जो नस्बत होगी वो 1:10 की होगी, अगर तुम 10 हो तो 100 पर गालिब आ जाओगे, और अगर तुम 100 हो तो 1000 के ऊपर गालिब आ जाओगे, लेकिन उससे अगली आयत में क्या चल रही है, अल्लाह ताला तुम पर तकलीफ करना चाहता है और वो जानता है कि तुम में बाहर कमजोरी भी है, तो अब जो है ना वो 1:10 की नस्बत हमने खत्म की अल्लाह फरमा रहा है, और 1:2 की नस्बत हमने कर दी, 100 हो तो 200 को तो नहीं छोड़ने वाले, और अगर 1000 हैं तो 2000 काफिरों को नहीं छोड़ने वाले। अच्छा, ये जो एक है आपको मसले का पता ही है, कई सारे लोगों ने मतलब इससे ये कहा कि जी ये जो है ना इससे ज्यादा हो, पता नहीं आजकल कुछ लोगों ने पता नहीं कि अगर मुसलमान इससे भी थोड़े हों यानी 1:2 से कम हों तो वहां पर जिहाद दुरुस्त नहीं है, हम ये कहते हैं ये बिल्कुल नहीं, अल्लाह ताला ने ये मिनिमम जिक्र किया है कि इससे कम तो अगर इतना है ना कि तुम 100 हो काफिर 200 हैं, तुम 1,00,000 हो काफिर 2,00,000, फिर तो तुम्हारे पास उजर ही नहीं है, तो ये उजर खत्म करने के सियाक में ये आयत हुई है। वरना पता क्या है, वरना ये है कि तकरीबन इस्लाम का कोई मार्का नहीं हुआ जिसमें नस्बत जो है ना 1:7 की 1:8 की बाद औकात 1:10 की बाद औकात 1:20 की भी रही। अगर ये मसला होता तो ना कादसिया होती, कादसिया में मुसलमान को ये 20-35,000 लश्कर था और उधर कोई 3,00,000 का लश्कर था, क्या नस्बत बनी, वही 1:10 की नस्बत बनी, तो जी वो तो कुरान मजीद में तो आ गया 1:2 दिन, वो कहा है कि वो अगर वो हो यानी अगर इससे ज्यादा है तो तुम्हारे पास उजर है, तुम ना लड़ो तो अल्लाह तुमको पकड़ेगा नहीं, ये नहीं है कि तुमको मना किया जा रहा है अगर 1:2 से ज्यादा नस्बत है तो तुमने बिल्कुल नहीं लड़ना, ये पता नहीं कहाँ से किसी लोगों ने है ना वो निकाल लिया। और सुभानअल्लाह, आप तारीख इस्लामी पढ़ें और जरूर पढ़नी चाहिए खासतौर पर नौजवानों को, तो उसमें आप थोड़ा सा इसको देखिया करें कि जो बड़े बड़े मुसलमानों के मार्के हों, खास सहाबा के दौर में नहीं, हत्ता के ताबीन के दौर में, बाद में भी जो हुए हैं बिलउमूम मुसलमान हजारों में होते थे और काफिरों की फौजें बिलउमूम लाखों में होती थी, और माशाल्लाह मैदान होता था और चंद घंटे के अंदर काफिर जो है ना वो भागे हुए होते थे। तो इस वजह से मतलब ये है वो चीज़ जो है ना कि ईमान एक बहुत बड़ी कुव्वत है और अल्लाह की नुसरत एक बहुत बड़ी चीज़ है। अच्छा, इसके साथ एक और जो है वो वाकया बदर के कैदियों का उसमें आता है, उसलूब खासा जो है ना वो शदीद है कि किसी नबी की ये शान ही नहीं है, माकान अल नबी है, किसी नबी के लिए ये रवा ही नहीं है, ये कुनल हो असवा हत्ता युसना फिला, कि उसके पास कैदी हों
और उनका बिल्कुल वो कला कमाना कर युस्किन अरद दुनिया। हुआ ये था कि बदर में जब ये जो मारे गए वो तो मारे गए, जब कैदी पकड़ लिए तो उनसे सलाह मशवरा हुआ कि क्या किया जाए। हजरत उमर का मशवरा ये था कि अल्लाह के रसूल जो मेरे रिश्तेदार हैं वो मुझे दें, मैं सबकी गर्दन कलम करूँ, और जो अली के रिश्तेदार हैं उनको दें, जो उस्मान के रिश्तेदार हैं उनको दें, हम में से हर बंदा अपने रिश्तेदारों के गर्दन काटे, लोगों को बताए। आपको थोड़ा सा अंदाज़ा हो गया है कि इस्लाम क्या है, आपको थोड़ा सा मतलब ये अंदाज़ा तो हो गया है। तो हजरत अबूबकर ने कहा कि इनको जो है ना छोड़ दिया जाए और इनसे फिदिया, जिसे वो तावान कहते हैं, तावान ले लिया जाए, इनको छोड़ दिया जाए। तो नबी सल्लम ने कहा कि उमर तेरी जो है ना वो तशबी जो है वो नूह अलैहिस्सलाम की है। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा या अल्लाह छोड़ना है इनको, काफिरी नदी यार एक घर भी खुदा है काफिरों को ना छोड़ना। और मतलब और अलबत्त अबू बकर तेरी जो हालत है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाली है कि वो इस्तग़फ़ार करते थे, और ईसा अलैहिस्सलाम वाली है कि इंतक़ालुकुम फ़इन्नहुम इबादुकुम इंतग़फ़िरुहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। बहरहाल ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मशवरे ले लिए तो खुद आपने हज़रत अबू बकर की राय के मुताबिक फैसला किया और उनसे जो है ना दिया लिया गया। यहाँ एक बात अच्छी है, खासी ही काबिल तवज्जो है, वो जिक्र करते चले कि जो उनमें से पैसे वाले थे तो उनसे तो पैसा लिया गया तावान में, अलबत्त उनमें के कुछ लोग थे कि जो उनके पास पैसा नहीं था और वो पढ़ना जानते थे। तो नबी सल्लम ने फरमाया कि तुम में से अगर हर बंदा जो है मदीने के 10-10 बच्चों को लिखना पढ़ना सिखा दे तो उसका फिदिया अदा हो गया। और उन्होंने जो है वो मतलब काफिरों से पढ़ना, जी हाँ काफिरों से अपने दीन नहीं पढ़ना, ये जो आप इस्लामिक स्टडीज में जाकर PhD करने चले जाते हैं यहूदी सुपरवाइजर के नीचे, ये पता नहीं कहाँ है। तसव्वुर करें हजरत उमर को पता चल जाए कि हदीस में और फिकह में यहूदी के नीचे PhD करने गए हैं, हजरत उमर को मतलब पता चल जाए तो आप नला कर सकते हैं क्या होता है उस बंदे के साथ। तो आपने उनसे इस्लामियात नहीं पढ़नी, और वैसे तो हक ये है कि आप उनसे समाज और मुआशरे के मुताबिक कोई भी चीज़ ना पढ़ें, उनसे असल तो अलग ही है, लेकिन यह है कि ये हिसाब जमा तफरीक ये ज़र्ब तकसीम रियाजी ये उर्दू वगैरह लिखना पढ़ना अंग्रेज़ी इनको पढ़ने में कोई अहम, आप ज़रा इस्लाम का डायनामिज़्म देखें कि काफिरों से हमने क्या लेना है, ये बहुत अहम बात है। काफिरों से हमने बहुत कुछ लेना है भाई, काफिरों से क्यों नहीं लेना। अल-हिकमतु दालतुल मोमिन, एक बार लोगों ने कहा कि हदीस तो नहीं है, लेकिन यह है कि पहले इल्म के यहाँ ये एक मकूला बिल्कुल सही माना, अल-हिकमतु दालतुल मोमिन की हिकमत जो है मुसलमान की गुमशुदा पूंजी है, ठीक है, गुमशुदा शय है। ऐनमा वजदहा फहुव हक़्क़ुह, जहाँ मिल जाए सबसे बढ़कर मुसलमान ही का उस पर हक़ है, दूसरे से काफिरों से मतलब बोले ना। दोबारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फैसला हुआ और जब ये ले लिया गया तो उसके बाद ये आए दूसरी, यहाँ जाहिर है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो हर लम्हे की खबर रखता है, रोकने को तो अल्लाह ताला उसी वक्त आयत उतार देता, तो ये होता ही नहीं, यानी अल्लाह ने होने दिया ऐसा ही है। तो लेकिन यदि जब ये हो गया उसके बाद अल्लाह ने सरज़मीन फरमाई कि ये होना नहीं था। इससे पहले असल में सूरत मुहम्मद में आयत आई हुई है कि फ़ैज़ा लक़ीतुम अल्लज़ीन कफ़रू फ़ज़रबा रिक़ाब हत्ता इज़ा अस्क़नतुमूहुम फ़शुद्दुल वथ़ाक, जंग हो जाए तो उनकी मशकें कस लो जो तुम्हारे काबू में हैं, और फ़इम्मा मन्नम बादु, चाहे तो बिल्कुल उन पर एहसान करके उनको छोड़ दो, इम्मा फिदान, चाहे फिदिया ले लिया करो। तो ये जो है ना वो जिक्र था, इसी वजह से फरमाया कि लौला किताबु मिनल्लाहि सबक़ा, अगर पहले वो ना उतर चुका होता वो हुक्म इसमें उसकी गुंजाइश है तो अल्लाह ताला उनको अदाब भी देता, तो वो तो नहीं है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को तुम्हारा ये फेल बल्कि चाहिए था कि जो दूसरा ऑप्शन है वही इख्तियार करते, वही जो हज़रत उमर की जो वो थी। तो ये तो खैर मतलब वाक़ा है, इससे जो थोड़ा सा मुतल्लिक़ बात इस वक्त हमारे लिए अहम है, और बस अवकात वो मौजू बहस भी बनती है। एक बहुत सवाल, बड़ा सवाल है फुकहा के यहाँ भी उठाया जाता है, वो ये है कि क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज्तिहाद करते थे, क्योंकि आप आमतौर पर कहते हैं ना कि इज्तिहाद जो है वो वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर नस ना हो, और असल तो यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी फरमाएंगे नस ही होगी, मतलब बिनूम तो मतलब हम यही कहते हैं कि क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा तो और फिर इज्तिहाद जब बोलेंगे आप तो उसमें सही और गलत होने की का एहतमाल जो है प्रॉबिबिलिटी वो भी होगी,
यानी जब इज्तिहाद होगा तो लाजिमन या आप सही हुक्म निकाल लेंगे या हो सकता है आपसे गलती हो जाए। और आपको फरमाया कि अगर सही हो तो उसको दो अजर मिलेंगे और अगर गलत भी हो तो उसकी गलती भी मुआफ, उसको एक भी एक अजर मिलेगा। लेकिन इज्तिहाद की जात ही तो यह है ना कि उसमें गलत का इस्तेमाल है। तो इस वजह से फुकहा ने यह सवाल उठाया है कि क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इज्तिहाद करते थे? और इसके जवाब में जो सही से बात है कि जी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इज्तिहाद करते थे। और उसकी जो दलील थी उनमें से एक मकाम ये भी है, यानी अगर इज्तिहाद अगर नस है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला क्यों कह रहा है कि आपने ये क्यों किया, आपके लिए तो ये रवा नहीं था। तो ला महला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज्तिहाद तो किया है, और इज्तिहाद किया है क्योंकि इज्तिहाद में गलती का इम्कान भी होता है, तो गलती भी हुई है जिसकी तस्हीह अल्लाह मालिकुल मुल्क ने खुद अपने कलाम में फरमाई है। तो फिर यहाँ पर एक सवाल जो पैदा होता है कि अगर नबी जो है वो इज्तिहाद करता है जो कि गलत होने को हो भी सकता है और यहाँ पर हुआ भी है, तो फिर वो कहाँ चली गई कि नबी सल्लम की तो हर बात जो है वो हक ही होती है? तो इसके बारे में जो मुख्तसर जवाब है हमारा वो ये है कि बिला शुबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक एरिया अहकाम का ऐसा रखा हुआ था जिसमें अल्लाह की तरफ से कोई ऐसी नस या हिदायत वही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं आई होती थी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले से मौजूद जो इस्लाम के अहकाम हैं उनको जहन में रखते हुए इज्तिहाद फरमाते थे और कोई हुक्म उसमें वो करते थे। लेकिन फर्क जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस इज्तिहाद का और बाकी सब लोगों के इज्तिहाद का है वो ये है कि वो इज्तिहाद अगर ठीक हो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो काम करने देगा, अलबत्ता अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत को वो इज्तिहाद कबूल ना हो तो अल्लाह उसकी तस्हीह कर देगा, और जब तस्हीह कर देगा तो जो आखिरी हुक्म है वो दिन में वाज़ह हो जाएगा। तो इब्तिदाअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो इज्तिहाद है, अगर अल्लाह की तरफ से उस पर जो है वो डिसअप्रूवल नहीं आई तो अब वो नस है, ठीक है? तो क्योंकि अगर कोई डिसअप्रूव करना होता तो वो आ जाता है, वो नस होती। तो यहाँ से जो है ना वो फर्क हो गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज्तिहाद करते थे मगर आपका इज्तिहाद और उम्मत का इज्तिहाद इनमें बहुत बड़ा फर्क है। यहाँ जो है वो सूरत अनफाल तो खत्म हो जाती है, आठवां मकाम है अजाल सूरत तौबा में हम एक ले रहे हैं आयत नंबर 1920 अजाल तुम सिकायत الحاج و عمارت المسجد الحرام। कुरैश जो है ये इनका नखरा नहीं, हम जी खाना काबा के मुतवल्ली हैं, तो हम तो मतलब ये आपको पता है ये गद्दी नशीनियाँ वो पता नहीं दुनिया क्या वो करती है। तो इस वजह से ये जो है ना बहुत ज़्यादा इतराते थे कि हम काबा जो है ना वो संभालते हैं और जहाजियों को हम यूँ करते हैं। अच्छा मतलब ये इस वक्त भी माशाल्लाह किस तरह हमारे लोग हैं कि आप देखिए जो लोग हज पे जाते हैं उनकी खिदमत कैसी होती है, इसमें तो कोई शक नहीं है हाजियों की खिदमत करना एक बहुत बड़ा अमल है, जो आज भी कर रहे हैं वो भी बहुत अच्छा अमल कर रहे हैं। लेकिन ये है कि ये आप कैसे कह सकते हैं उनके बारे में अगर कहीं पर वो पूरी उम्मत को जलील कर रहे हैं, उनसे मतलब जिहाद के साथ बदतरीन दुश्मनी कर रहे हैं, इस्लाम के मफाद को आखिरी हद तक जो है ना वो नुकसान पहुँचा रहे हैं, तो फिर वहाँ पर क्या करें आप? उनकी वही नहीं की गिने तो कुरैश जैसे करते थे ना, इतराते थे अल्लाह ने फरमाया कि क्या तुमने सिफायत अलहाज हाजियों को पानी पिलाना व इमारत मस्जिद हराम और मस्जिद हराम की जो है ना वो तामीर करना आबादकारी करना इसको बराबर कर लिए कमन आमन बिल्लाह जो उसके बराबर जो ईमान लाता है वह जाहद जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद करता है। अब ये जो बात है ना कि अल्लाह के रास्ते में आपने हदीस सुन रखी हुई है कि खाना काबा में बैठकर जो नमाज पढ़ेगा वो बाकी जगहों पर नमाज के मुकाबले पर बना कितनी भारी है? 1,00,000 छोटा नंबर है, छोटा 1,00,000। आप जरा तसव्वुर करें कि आप अगर 2 रकअतें पढ़ें 1,00,000 बार खुदाया पता नहीं कितना लग जाए, 1,00,000 के बराबर खाना काबा में नमाज है। और सबसे बड़ी कदर नेकियों की सहाबा को हो सकती है, सबसे ज्यादा क्या ख्याल है? सहाबा तो खाना काबा से निकलते ही ना, इतनी बड़ी अगर अल्लाह के हाँ नेकी इतनी बड़ी है तो खाना काबा को छोड़ते ही आपको होता है, यानी जब इस्लाम होता छोड़ने का बड़ा नहीं, जब ये हिजरत करनी पड़ी वो मुसलमान हो रहने नहीं देते यहाँ पे आपको अल्लाह की इबादत कर हिजरत, मैं वो बात नहीं कर रहा हूँ,
बाद में जब खाना काबा मक्का फतह भी हो गए, उसके बाद तो सारे सहाबा को खाना काबा के पास जाकर बैठ जाए, वहीं पर बस जाते हैं। अब उधर सहाबा की बहुत बड़ी तादाद कूफा में जाकर बसी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से तशरीफ ले जाने के थोड़ी ही देर बाद सहाबा की बहुत बड़ी तादाद कूफा, कूफा को आप क्या जानते हैं, कूफा और बसरा। इब्न तैमिया कहते हैं कि ये दो छावनियाँ थीं जो हजरत उमर ने बनाई, वो ज़ाहिर है फिर वो फौरी हुए शहर ही बन गए, तो उसकी वजह ये थी कि इराक के बाकी शहर जो है ना वो दजला से परली तरफ थे, तो उसमें ना मतलब हजरत उमर को ना तसल्ली नहीं थी कि कोई भी खतरा हो सकता है, वो दरिया दे पा रहे हैं पीछे से, हम कुमक फौरी नहीं भेज सकते, या उनको अगर बहुत जल्दी पीछे आकर कुछ लेना पड़े तो इस वजह से मतलब है वो तसल्ली करने के लिए उन्होंने ये दो शहर जो है ना वो मदीना की तरफ या अरब की तरफ जो है ना वो बसाए कि ये दजला से इधर हैं, तो ये दो छावनियाँ थी। तो कूफा और बसरा, बार बार समझना, कूफा और बसरा, कूफा जिहाद की छावनी थी, बसरा जिहाद की छावनी थी, दोनों शहर हजरत उमर ने खुद बसाए, पहले ये शहर नहीं होते थे दोनों। अच्छा, ये कूफा में बैठे हैं, कूफा कहते हैं कि वो जो है ना वो बेस कैंप था जिहाद, जितना ज्यादा जितना फारस में हुआ, जितना तुर्कस्तान में हुआ, हत्ता कि जिस वक्त सिंध में जिहाद हुआ, फौजें कहाँ से आई थी, कूफा से आई थी फौजें आपके सिंध में जहाज होने के लिए। तो सहाबा जो है ना वो जाकर वहां बैठते हैं, क्यों, खाना काबा में बैठो भाई, एक दो रकतें एक लाख बार पढ़ ली आपने वहां पर बैठकर, इसका वाह, और सहाबा को कदर मैंने आज की सबसे ज्यादा निकी की होगी, हमसे ज्यादा होगी, इसका वाहिद जवाब क्या है, वाहिद जवाब ये है कि दीन को खड़ा करने के लिए जिहाद करना खाना काबा में नमाजों से बढ़कर है। ये सबक जो है ना ये हाजी साहब ने हद कर दी हुई है, मौलाना ने पैसा दिया है, उम्रे और उम्रे बहुत अलग बात है यार उम्रे, मगर यह है कि दीन को खड़ा होना, दीन यहाँ पर रुल रहा है और हाजी साहब 10 रुपए निकालने के लिए तैयार नहीं है, हाजी मतलब वो देख रहे हैं कि बाज इस्लामिक प्रोजेक्ट इतने स्ट्रेटेजिक हो सकते हैं। खैर इसमें असल कसूर तो हमारे मौलवियों का है, जो इन हाजियों को वो बताते नहीं है कि दीन जो है ना वो सिर्फ मीनार ऊंचे करना दीन नहीं है, इतने स्ट्रेटेजिक वो प्रोजेक्ट दीन के यहाँ पर हो सकते हैं जो कुफर का मुंह तोड़ दे अगर कुछ अच्छा माल जो है ना किसी अच्छे प्रोजेक्ट पर सर्व कर दिया जाए। लेकिन इसका ख्याल यही है कि मतलब दीन जो है ना बस वो उन्हीं चीज़ों में, तो ये जो है ना बल्कि इससे अगली जो आयत अल्लाह ताला ने फरमाई कि अल्लज़ीन आमनु, बहुत क्लियर कर दिया है मज़मून, अल्लज़ीन आमनु वहाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाह बिअमवालिहिम वअन्फुसिहिम अअज़मु दरजतन इंदल्लाह, वो सबसे ऊंचे दर्जे पर है अल्लाह के नज़दीक, اعظم درجه عند الله واولئك هم الفائزون, और असल फाइज जो है फौज कामयाबी लेने वाले वो ये लोग हैं। तो दीन ये है, जिहाद जो है वो ज़र्बतु सलाम इस्लाम, इस्लाम के कुहान की चोटी है, तो दीन के लिए मशक्क़तें उठाना, काफिरों के साथ दीन दुश्मनों के साथ दो दो हाथ करना, ये जो दीन का काम है ये नमाजों उम्रों और ये जो नवाफिल नफली हज वगैरह इससे बहुत ऊपर की चीज़ है, तो इस्लाम के इस फरीदा को मतलब जिंदा करना बेहद ज़रूरी। आज जो है ये सात मकाम हमारे हो सके, अगर वक्त हमारा ज़्यादा गुजर गई, 3 मकाम हम जो है आज नहीं मिले पाए।